हे गाइस अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक अगेन टू माय न्यू व्लॉग। तो आज के व्लॉग हम करते हैं स्टार्ट। अभी बज गए हैं 12। तो अभी मैं जा रहा हूँ अपनी बाइक को ठीक कराने। कल मुझे टाइम नहीं मिला था तो अभी मैंने कपड़े वपड़े चेंज कर लिए। तो अभी मैं चला बाइक को लेके और एक बंदा भी आ रहा है, उसको भी बाइक को थोड़ा कराना है कुछ मैकेनिकल वर्क। तो उन्हीं के साथ हम चलते हैं। अभी गाइस हेलमेट मैंने पहन लिया है, माउंट भी लगा दिया है हेलमेट पे। तो ये थोड़ा टूट गया था, फिर मैंने इसमें अल्फी का जुगाड़ लगा दिया। तो अभी मैं इस पर माउंट लगाऊँगा, माउंट पे मैं फ़ोन लगाऊंगा, फिर मैं चलता हूँ उधर। वो भैया भी आए हैं जिनको ठीक करानी है बाइक, तो वो भी साथ में ही है अभी। चलो गाइस, फिर अपनी बाइक को मैंने स्टार्ट करके रखा था, तो चलते हैं अभी। तो अभी मैं चलता हूँ यार। आप खुद सुन सकते हो कि इसमें यार कितना इंजन नॉइज़ आ रहा है, काफ़ी ज़्यादा इंजन नॉइज़। यहाँ से इसको आ रहा है, कुछ टैपेट प्रॉब्लम होगी। तो अभी आ चुका है मेरे साथ ईशान। यार फिर से बंद हो गया ठंड की वजह से। अभी तो यार है, देखो मोइन भी आ गया, ईशान भी आ गया और ये भैया साहब भी आ गए। तो अभी हम निकल रहे हैं और ये कुछ डिसाइड कर रहे हैं। मैं भी तब तक बाइक को रखूँ थोड़ा फुल स्टार्ट। और ये भैया ने लाए कुछ मछलियाँ, इसको देनी है किसी को। तो इनके पास ये वाली बाइक है, इसको कुछ अपग्रेड कराना है। न्यू बाइक है ये, 200 NS 200 है ये, न्यू वाली BS7 हाँ जी, BS7 बाइक। तो ये सुई चला के आ रहा है इस बाइक को, ये भैया की बाइक है। तो अभी हम चल रहे हैं यहाँ से। तो फ़िलहाल हम चल रहे हैं। देखो गाइस, काफ़ी ज़्यादा इंजन इसको नॉइज़ कर रहा है। यहाँ से यार टेपेट से वॉइस आ रही है और ये पता नहीं ये इंजन ऑयल से लीक है इसका यार, ये समझ नहीं आ रहा कुछ भी। चलो देखते हैं, फिर उधर चलते हैं। फ़िलहाल हम MD मोटर्स के पास, जो कि पड़ता है बिजवाड़ा में। ये देखो क्या दौड़ा रहा है बंदा बाइक को। वैसे भी तो हमारी IRS को टूलिंग करनी है, तो थोड़ा फिर भगा ही लेते हैं आज। ये तो रुक गया भाई, ये स्लो स्पीड में कर दिया यार, वो क्या फ़ायदा हुआ यार, वो तो आता ही नहीं है। आ गया भैया, आ गया भैया। अभी उड़ाएंगे NS को, अभी उड़ाएंगे NS को हवा में। देखो गाइस, अभी आ गए भैया हेलमेट पहन के, अभी उड़ाने वाले हैं NS को ऊपर। स्लो स्लो ही चल रहे हैं, जैसे सर्दी लगी इनको शायद। हम भाई इसको करें शिफ्ट, क्योंकि वो ये बोल रहा है कि वो वाली मिसिंग कर रही है, उसको देखना है। फिर चलो अब इस वाली पर राइड करते हैं, देखते हैं इसका क्या मसला है। इसका तो यार अलग ही लुक है, मीटर भी यार ज़बरदस्त है इसको। तो चलो फिर दौड़ाते हैं इस वाली को भी। मिसिंग कर रहे यार, मिसिंग कर रहे यार। काफ़ी एक्सीडेंट देता हूँ तो खुद ब खुद यार कट हो जाता है इसको यार। इसको मिसिंग प्रॉब्लम है, इसको या तो मोटर में होगा प्रॉब्लम, जो टैंक में होता है इसका मोटर, उसमें इसको प्रॉब्लम। देखो यार मेरी बाइक को कैसे दौड़ा रहा है बंदा। ये वाली तो काफ़ी ज़्यादा मिसिंग कर रही है, काफ़ी ज़्यादा मिसिंग मार रही है ये वाली। इसको बड़ी ख़राबी आ गई है। नहीं, इसको मोटर की प्रॉब्लम है, मोटर जो होता है इसको टैंक में, उसमें इसको प्रॉब्लम आ गई है। हाँ डेफिनेटली यार, जो सुई की इससे पहले थी बाइक, उसका पैर पाका मोली, तो जो उनमें से गाशी को था वो भाई, तो तुझे तो इसे ठोक दिया था, वो रॉन्ग था, रॉन्ग। तेरी गलती नहीं है भाई, उसकी गलती है। देखो यार मेरी बाइक कितनी प्यारी लग रही है आगे से, ज़बरदस्त लाइट्स, इसका तो अलग ही लुक है। अपनी बाइक तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया दिखती है यार। तो स्पीड में भी उसका यार 200 सीसी कोई भी सेगमेंट उसके साथ कम्पीट नहीं कर पाता। बस थोड़ी जो KTM RC है वो आगे भागती है एक्सीलरेशन में बस, लेकिन टॉप एंड में उसका यार मुकाबला नहीं है अपनी IRS का, किसी के साथ भी 200 सेगमेंट में।
और मेरी वाली है BS4, वो तो काफ़ी ज़्यादा है, 155 156 की जाती है। इसका यार पता नहीं, इसका रिव्यू नहीं लिया कभी मैंने। इसमें यार इतना मज़ा नहीं आ रहा है चलाने में। बाइक तो है, बेहतरीन बाइक है, ये भी पल्सर की है, लेकिन ये देखो भाई, ये तो गियर वियर सब कुछ दिखा दिया अपने RS पे। ऐसा कुछ भी नहीं है अभी, क्योंकि अपडेटेड है, BS7 है, ये चल रही है बढ़िया। लेकिन मिसिंग मार रही है काफ़ी हद तक, काफ़ी ज़्यादा मिसिंग कर रही है। तो अभी हम पहुंच गए हैं बिजबिहारा हॉस्पिटल के साइड, यहाँ पे हॉस्पिटल, और हम पहुंच गए यहाँ पे मेन रोड पे। काफ़ी ज़्यादा यार ट्रैफिक कंजेशन है यहाँ, काफ़ी ज़्यादा। इसमें बीच में आ रहा है गाड़ी वाला, देखो कहाँ से आ रहा है, देखो बिल्कुल भी यार। इसका तो लेफ़्ट साइड है, लेकिन आ रहे हैं यहाँ से। वो लोग तो पहुँच गए गाइस, पहुँच गए हम फिलहाल इधर। इधर तो काफ़ी सारी बाइकें लगी पड़ी है। पहुंच गए फिलहाल यहाँ पे, तो देखते हैं फिर इनका क्या डायरेक्शन रहता है। और देखते हैं फिर। अस्सलामु अलैकुम। देखो अपना भाई, बढ़िया भाई है, बढ़िया बंदा। तो अभी हम देखेंगे यहाँ पे वैकेंसी रहती है कि नहीं ठीक कराने की। लगता तो नहीं है यहाँ पे, तो काफ़ी बिजी है सब। तो गाइस यहाँ पे हमने रजिस्ट्रेशन कर दिया बाइक की, तो उसका काम भी थोड़ी देर में चालू हो जाएगा। तो की बाइक का भी और मेरी बाइक का भी थोड़ी बिजी हैं, तो बाद में फिर हमारी बाइक का काम लगेगा इंशाल्लाह। तो गाइस अभी देखो अपनी RS को यार पूरी तरह से खोल दिया गया है, ओपन कर दिया गया इसको ऊपर से। ये देखो अंदर से कैसी दिखती है यार, अजीब दिखती है ना। तो ये अपने आदिल भाई काफ़ी हैंडसम बंदे हैं, करे अपनी बाइक को ठीक। तो भाई इसमें क्या हो गया है एक्चुअली, ये नॉइज़ कहाँ से आ रहा है इसमें? टेपर से आ रहे हैं, टेपर से आ रहा है नॉइज़। तो टेपर जो है बोल रहे हैं भाई कि इसके टेपर जो है वो ओपन हो गए, थोड़े खुल गए, तो उनको अब वापस टाइट कराना पड़ेगा, तब होगा फिर इसका इंजन नॉइज़ बंद। तो अभी तक मैंने कुछ भी नहीं खाया है। अभी बजे हैं दिन के 5। तो अभी फ़िलहाल हम इधर ही हैं। काफ़ी सुबह से वेट करना पड़ा काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे। तो अभी आई है बारी, यहाँ पे ऑलरेडी इनको ज़्यादा भीड़ होती है। और यहाँ सुई मेरे साथ, इसने बेचारे ने कुछ नहीं खाया सुबह से, तो हम फिलहाल यहीं पे हैं। अभी लगेगा इसमें वो टाइम, तो फिर जल्दी हम घर वापस इंशाल्लाह। काफ़ी ज़्यादा मेहनत लग रही है गाइस। इसका हेड जो है ऊपर नहीं आ रहा है। अब भाई ने कुछ जुगाड़ करके उठा दिया इसको, ये देखो कैसा दिख रहा है यार, लीक ज़रा भी नहीं है। लास्ट टाइम भी भाई ने इसको यार थोड़ा सर्विस किया था, बढ़िया हैंड है इनका अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत ज़बरदस्त सर्विस करते हैं बाइक्स की। इस वाली बाइक को हम कर रहे हैं अपडेट, जो काफ़ी ज़्यादा मिसिंग कर रही थी। तो अब इसको कितना टाइम लगेगा, 2 मिनट भी हो गए इसको, अभी काफ़ी ज़्यादा टाइम इसको लगेगा। इसको अपडेट करना था, तो अपडेट भी चल रही है अभी ये बाइक, तो बाद में देखते हैं फिर। देखो गाइज कहाँ पे है बाइक को प्रॉब्लम, यहाँ पे आ रही है इसको प्रॉब्लम। ये वाला शोर करा था, ये वाला ऐसे ये है इसको इंजन, काफ़ी ज़्यादा यार हीट है बाइक अभी भी, तो यहाँ पे शोर करा था। और ये है ईशान, इसको शायद भूख लगी है, बेचारे की हालत ही ख़राब हो गई सुबह से। और ये मैं मेरी तो ऑलरेडी ख़राब है। तो अभी हमारी बाइक को वापस हेड लगाया जा रहा है, उसके बाद उसमें करेंगे वो पेज टाइट, फिर उसको ऊपर से टैंकी वापस, और फिर हमारी RS रेडी। और फिर हम लाएंगे इसको इंशाल्लाह मार्च में यहाँ पे वापस सर्विस कराने, तब तक चलेगी अच्छे से, दौड़ेगी। ये देखो गाइस, ये पड़ता है बिजबिहारा में ये वाला सर्विस स्टेशन। तो जहाँ यहाँ के होंगे बेस्ट होता है कि कंपनी पे आए, ऐसे लोकल सर्विस ना कराए बाइक को यार कहीं पे भी। लोकल जो रहते हैं तो यहाँ पे प्रोफेशनल हैं सब, बड़े यार सर्विस कर देते हैं, और टाइम भी काफ़ी कम लगता है। बस वेटिंग टाइम होता है थोड़ा यहाँ पे ज़्यादा, वेटिंग टाइम ज़्यादा होता है यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे आ रही बहुत सारी बाइक्स आती है। बस बजाज का ही काम करते हैं, बजाज बाइक्स का ओनली। हमारी बाइक को लग गई है टेम्पोररी अभी टैंकी यहाँ पे, तो बाइक लगा रही है ऐसे ही। पहले देखेंगे कि मतलब
फिर से शोर मत करती है, इंजन नॉइज़ फिर से मत आता है, तो तब लगाएंगे उसको ऊपर से कवर फिर टैंकी को, तो ऐसी होती है इसका। ये कैसी दिखती है, अजीब दिखती है ना, पूरी यार डरावनी लग रही है। सो गाइस हमारी आयरस वापस आ गई है कंडीशन में, बाकी इसकी टैंक वापस ऊपर से, तो एनएस उनकी उनका पता नहीं यार, उसको भी ज़रा चेक करके आते हैं हम इसको यार। इसको तो पूरा खोला गया है ऊपर से, इसको तो टैंकी में अल्टीमेटली प्रॉब्लम थी, जो मैंने पहले ही बताई थी, इसको टैंकी में प्रॉब्लम है, ऑयल टैंक में। तो इसको यहाँ पे खोल के रखा है भाई ने। तो भाई क्या प्रॉब्लम आ गई इसको टैंकी में? अभी तो ये ऑयल फिल्टर और मोटर वोटर, इसका तो मोटर भी यार खोल दिया गया है, इसको मोटर में होगी प्रॉब्लम आई गेस। आई थिंक फ्यूल पंप तो सही है, वो भी नहीं है भाई, है भाई अभी बज गए 6 गाइस, सुबह से हम आए टाइम आ गया 4:13 आ गए टाइम 4:13, तो अभी भी हम यहीं पे हैं, काफ़ी ज़्यादा टाइम लग गया है। गाइस ये है यहाँ पे सबसे मशहूर बाइक पल्सर 220, इसने यहाँ पे इंडिया में लाया है यार, ये स्ट्रीट रेसिंग का यार जो था रेवोल्यूशन, तो इसकी वजह से आए हैं 220F। गाइस हमारी RS फाइनली हो चुकी है तैयार, तो भाई गए हैं राइड करने, उसको टेस्ट ड्राइव करने। देखो भाई यार कैसे मालिश कर रहे हैं, मसाज यहीं पे, यहाँ पे बजाज शोरूम का मसाज मिल रहा है भाई को भाई कुछ कर रहा था यार, मुझे देखती पता नहीं क्या छुपा लिया हाथ में, क्या एप्पल। अपनी आयरस हो गई रेडी, तो भाई ने कर दिया इसको बढ़िया, अभी हम निकल रहे हैं वापस घर। अपनी आयरस को धो रहे हैं भाई, देखो बढ़िया। तो अपनी आयरस हो गई है यार, ज़बरदस्त वाश किया गया इसको अभी। तो अभी हम निकल रहे हैं घर पे, गर्म थी बाइक यार, फिर इसको धोया गया, तो इसलिए अब तो बढ़िया साउंड कर रही है गाइस। देखो इंजन नॉइज़ फुली बंद हो चुका है, तो अभी हम निकल रहे हैं वापस घर। तो गाइस अभी हम दौड़ा रहे हैं अपनी आरएस को यार, अलग ही वाइब आ रही है कसम से, बढ़िया यार, साउंड वाउंड सब ओके हो गई है। आदिल भाई ने तो यार इसको बढ़िया कर दिया कसम से। और ये हमारा लोकल रोड जो कि पूरा यार ख़त्म हो चुका है यार, इसकी कोई मरम्मत ही नहीं करता, काफ़ी ज़्यादा ठंड भी लग गई है, और 6:30 हो गए हैं, तो अभी हम घर पहुंच रहे हैं वापस। तो अभी ईशान करेगा मेरे लिए गेट ओपन, पहुंच गए हम घर अल्हम्दुलिल्लाह। अब थोड़ी यार हीटर के था वो दूसरे बंदे को दे दिया, तो थैंक यू भाई। तो गाइस अभी पहुंच गए हम घर, मैंने पहन ली है जैकेट, काफ़ी ज़्यादा सर्दी लग गई थी और ज़्यादा ठंड लग गई है, और यहाँ पे तो पूरा अंधेरा है मेरे रूम में। सो गाइस अभी मैं पहुँच गया हूँ घर, अभी बजे है 6:30। तो फिलहाल फ़ोन भी मेरा डाउन है, तो आज के व्लॉग को अब यहीं पे एंड करते हैं। तो अगर आप लोगों को ये व्लॉग अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब जरूर करना। थैंक्स फॉर वॉचिंग, टिल टुमारो, अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमानिल्लाह।